वेलकम टू अंकित फार्मेसी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम क्लासिफिकेशन देखेंगे कफ के जो ट्रीटमेंट में ड्रग यूज़ होती हैं उनका। सबसे पहली इसमें क्लास जो होती है वो होती है फेरेंजियल डिमलसेंट। फेरेंजियल डिमलसेंट में 4 ड्रग्स आती हैं: लॉजेंजस, सिरप्स, ग्लिसरीन और लिक्वेरिस। और ये जो 4 ड्रग हैं इनको याद करने के लिए ट्रिक क्या है? पागल देमू ने LSD ली। लोग तो LPG लेते हैं, अब LSD जो कोई लेगा वो तो पागल ही हुआ ना। तो इसको कैसे याद रखना? ट्रिक क्या है? पागल देमू ने LSD ली। पागल से P फॉर क्या याद रखना? फेरेंजियल। दीमू से क्या याद रखना? डिमलसेंट्स। क्या ली है? LSD। L से क्या हो जाएगा? लॉजेंजस। S से सिरप, G से ग्लिसरीन, ली से लिक्वेरिस। नेक्स्ट क्लास है इसमें एक्सपेक्टोरेंट्स। एक्सपेक्टोरेंट्स इसमें क्या? म्यूकोकाइनेटिक्स भी अपन इसे बोलते हैं। इसमें 2 सब क्लास आती हैं, एक तो सीक्रीशन इन्हांसर और दूसरा है म्यूकोलाइटिक्स। सबसे पहले अपन देखेंगे सीक्रीशन इन्हांसर्स में। सीक्रीशन इन्हांसर्स में जो ड्रग आती हैं: अमोनियम क्लोराइड, पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, ग्वाइफेनेसिन और टोल्यूबाल्सम एंड वशाका। ये 6 ड्रग आती हैं इसमें। और इनको याद करने के लिए कैसे याद रखना है? मान लो आप GTV में काम करते हैं। आप GTV में काम करते हैं और आपके सेक्रेटरी जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। आपके सेक्रेटरी बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है? तो इसको कैसे याद रखना? आपको अपन कैसे APP आप ऐसे लिखेंगे ना, तो अमोनियम क्लोराइड, P4 हो जाएगा पोटेशियम सिट्रेट, एक और P4 हो जाएगा पोटेशियम आयोडाइड। और GTV, G से क्या हो जाएगा? ग्वाइफेनेसिन। आपके सेक्रेटरी GTV पर बढ़ते जा रहे हैं, G से क्या हो जाएगा? ग्वाइफेनेसिन। और T फॉर टोल्यूबाल्सम, V फॉर वसाका। सेक्रेटरी से क्या याद आ जाएगा? सिक्रीशन, बढ़ते जा रहे हैं, इन्हांसर। ओके। दूसरी सब क्लास म्यूकोलाइटिक्स। म्यूकोलाइटिक्स में जो ड्रग आती हैं वो है एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन, एस्टाइलसिस्टीन और कार्बोसिस्टीन। 4 ड्रग आती हैं। इसको याद करने के लिए जो ट्रिक है वो है, कैसे याद करेंगे अपन? म्यूकस अब AC में भी लगने लगी है। म्यूकस अब AC में भी लगने लगी है। म्यूकस से क्या हो जाएगा? म्यूकोलाइटिक। अब A फॉर एम्ब्रोक्सोल, B फॉर ब्रोमहेक्सिन, AC, A से एस्टाइलसिस्टीन और C फॉर कार्बोसिस्टीन। म्यूकस अब AC में भी लगने लगी है। ये 2 सब क्लास हो गई। इसके बाद थर्ड आता है क्लासिफिकेशन एंटीटशिव। एंटीटसिव्स इन्हें अपन कफ सेंटर सप्रेसेंट्स भी बोलते हैं। इसमें चार के सब क्लास आती हैं। और इन 4 सब क्लास को याद करने के लिए अपन कैसे याद रखेंगे? अपनों से। A फॉर क्या हो जाएगा? एंटी हिस्टामिनिक्स, P फॉर पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर, N फॉर हो जाएगा नॉन ओपियोइड्स, O फॉर हो जाएगा ओपियोइड्स। ठीक है। अपनों से कैसे? एंटी हिस्टामिनिक्स और पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर, N फॉर नॉन ओपियोइड्स, O फॉर ओपियोइड्स। सबसे पहले एंटी हिस्टामिनिक्स में जो ड्रग आती हैं, वो है क्लोरफेनिरामिन, डाइफेनहाइड्रामिन और प्रोमेथाजिन। क्लोरफेनिरामिन, डाइफेनहाइड्रामिन, प्रोमेथाजिन। इसको अपन कैसे याद रखेंगे? आंटीनेकल DP ली, मतलब आंटीनेकल किसी की DP चुरा ली, ठीक है। आंटी फॉर क्या हो जाएगा? एंटीहिस्टामिनिक, कल से हो जाएगा क्लोरफेनिरामिन, और D फॉर हो जाएगा डाइफेनहाइड्रामिन एंड प्रोमेथाजिन, P फॉर प्रोमेथाजिन।
इसके बाद है पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर। इसमें जो ड्रग आती है वो होती है प्रेनॉक्सडायाजीन। प्रेनॉक्सडायाजीन, तो अपन इसको कैसे याद रखेंगे? पल भर भी प्राण ऑक्सीजन के बिना नहीं बचते। पल भर भी प्राण ऑक्सीजन के बिना नहीं बचते। पल से क्या अपने को याद रखना? पल्मोनरी रिसेप्टर डिसेंसिटाइजर। प्राण PREN से ये हो जाएगा प्राण। ऑक्सीजन OX, नहीं बचते मतलब मर जाना, डाई एजीन याद रखना, प्रेनॉक्सडायाजीन। पल भर भी प्राण ऑक्सीजन के बिना नहीं बचते, प्रेनॉक्सडायाजीन। इसके बाद थर्ड है नॉन ओपियोइड्स। नॉन ओपियोइड्स को कैसे याद रखना है? इसमें जो 3 ड्रग आती हैं, नॉस्कैपिन, क्लोफिडायोनोल और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, ठीक है। इनको कैसे याद रखना है? NCD, नारकोटिक कंट्रोल डिपार्टमेंट। NCD नॉन ओपियोइड्स, NCD नारकोटिक कंट्रोल डिपार्टमेंट। N से जाएगा नॉस्कैपिन, C से जाएगा क्लोफेडियानोल और D फॉर जाएगा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। फोर्थ लास्ट सब क्लास है इसमें ओपियोइड्स। ओपियोइड्स में जो ड्रग आती है कोडीन, फोल्कोडीन और एथाइलमोर्फिन। इसको याद कैसे रखना है? ओपियोइड को कॉपी से याद रखना है। CO से हो जाएगा क्या? कोडीन, CO से हो जाएगा कोडीन, P से हो जाएगा फोल्कोडीन और E से हो जाएगा एथाइलमोर्फिन। कॉपी, ओके। अब है एडजुवेंट एंटीटसिव। एडजुवेंट एंटीटसिव्स में अपनी एक ड्रग आती है ब्रोंकोडायलेटर्स। जैसे टीवी पे ऐड आते हैं ना, जैसे टाटा नमक के, ऐसे ही समझ लो एक ब्रॉन कंपनी का नमक है उसका ऐड आता है। तो अपन इसको कैसे याद रखेंगे? टीवी पर ऐड आता है ब्रॉन कंपनी के साल्ट का। टीवी पर ऐड आता है ब्रॉन कंपनी के साल्ट का। ऐड से क्या हो जाएगा? एडजुवेंट्स, ब्रॉन से ब्रोंकोडायलेटर और साल्ट SAL से हो जाएगा साल्ब्यूटामॉल और T से हो जाएगा टर्ब्यूटालिन। ये इसकी ट्रिक हो गई। आई होप कि दोस्तों आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी ऐसी कोई न्यू वीडियो आए ट्रिक की, उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।